हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो है वो परसेंटेज पर है। क्वांट सेक्शन में परसेंटेज का बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंस है। आप क्वांट सेक्शन में किसी भी चैप्टर को बिना परसेंटेज के कॉन्सेप्ट को समझे आप अच्छे से डील नहीं कर सकते हो। अगर आपने परसेंटेज के कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझ लिया तो फिर क्वांट सेक्शन का सारा ट्रिक, सारा चैप्टर, जो भी टॉपिक्स है वो आसानी से आप डील कर लोगे। फ्रेंड्स, हमें परसेंटेज को सिर्फ समझना नहीं है या उस पर क्वेश्चन नहीं बनाना है, बल्कि परसेंटेज का जो कॉन्सेप्ट है वो हर जगह यूज होता है। इसलिए मैंने बोला कि ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। परसेंटेज के कॉन्सेप्ट को आपको दिखाई देना चाहिए। मैथ देखने की चीज़ है, फील करने की चीज़ है, वो सिर्फ फॉर्मूले पर क्वेश्चन बनाने वाला एक सब्जेक्ट नहीं है। परसेंटेज को अगर आप अच्छे से समझ जाते हैं, उसके डिटेल कॉन्सेप्ट को आप अच्छे से डील कर लेते हैं, तो फिर आप क्वांट सेक्शन में अच्छा कंट्रोल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हम चलते हैं परसेंटेज की तरफ। सबसे पहली बात कि परसेंटेज चैप्टर को शुरू करने से पहले कुछ बेसिक चीज़ें आनी बहुत ज़रूरी है। इसके ऊपर मैंने बेसिक कैलकुलेशन की 2-3 वीडियो मैंने डाला हुआ है और सिंप्लीफिकेशन का भी मेरा वीडियो मेरे चैनल पर डाला हुआ है, आप जा कर के उसे देख सकते हैं। परसेंटेज चैप्टर को पढ़ने से पहले आपको परसेंटेज फ्रैक्शन का जो लिस्ट मैंने बताया था वो आपको अच्छे से आना ज़रूरी है। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि 1/4 इक्वल टू 25% होता है। तो इस तरह से जो परसेंटेज फ्रैक्शन का जो लिस्ट है वो आपको याद होना चाहिए, या आपके पास पहले से वो लिखा हुआ होना चाहिए, तो आपसे क्वेश्चन विद इन सेकेंड सॉल्व होगा। फ्रेंड्स, अब हम चलते हैं आगे परसेंटेज की तरफ। परसेंटेज आखिर है क्या? फ्रेंड्स, परसेंटेज का मतलब होता है बाई 100। जहां भी परसेंटेज का साइन हो तो उसका मतलब है बाई 100। सीधी सी बात है। अगर 25% है तो इसका मतलब हो गया 25/100। तो सबसे पहली बात तो ये है कि ये बाई 100 ही परसेंटेज है। ठीक है, परसेंटेज के बेसिक क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखेंगे कि कैसे परसेंटेज को सॉल्व किया जाता है। सबसे पहले तो हम फ्रैक्शन टू परसेंटेज कैसे कन्वर्ट करते हैं, किसी भी फ्रैक्शन को परसेंटेज में कैसे कन्वर्ट करते हैं, उस क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। सबसे पहले तो परसेंटेज फ्रैक्शन की लिस्ट आपके पास होना बहुत ही ज़्यादा जरूरी, या तो आपको याद हो या आप लेकर उससे बैठिए। और पहले क्वेश्चन की तरफ हम चलते हैं। अगर 3/5, अगर हमें 3/5 को, जो कि एक फ्रैक्शन है, उसे अगर परसेंटेज में कन्वर्ट करना है तो हम क्या करेंगे? सबसे पहले हम बेस देखेंगे। बेस कितना है? 5, यानी 5 यानी 1/5 को देखेंगे लिस्ट में। तो 1/5 कितना है? 20%। अब 1/5 कितना है? 20% है। तो 3/5 यानी 3 से इंटू कर देंगे, यानी 60%। हमारा आंसर हो जाएगा 60%। ये तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था। उसके बाद फ्रेंड्स, हम नेक्स्ट, आपका क्वेश्चन है 4/7। 4/7 को हमें परसेंटेज में कन्वर्ट करना है। हम बेस को देखेंगे। बेस क्या है? 7। तो हम 1/7 को देखेंगे। 1/7 क्या है हमारा? 1/7 है हमारा 14 होल 2/7%। तो 4/7 यानी 4 से इंटू कर देंगे, तो हमारा हो जाएगा 14 4 जा 56, और फिर 4 2 से इंटू होगा तो हमारा 8/7, यानी 56 होल 8/7% आ रहा है। लेकिन फ्रेंड्स, यहाँ न्यूमरेटर जो है वो डिनोमिनेटर से बड़ा है, तो हम क्या करेंगे कि इसे डिवाइड करेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पर कोसेंट जो है वो 1 आ रहा है और रिमाइंडर भी 1 आ रहा है। तो जो जितने बार में डिवाइड हो रहा है, जितना कोसेंट आ रहा है, उतना हम ऐड कर देंगे इस होल नंबर में, यानी 56 में। हमारा कोसेंट 1 आ रहा है तो हम 1 को 56 में ऐड कर देंगे। ये 1 जो है 56 में ऐड हो जाएगा।
और जितना रिमाइंडर आ रहा है वो हमारा अब न्यूमरेटर बन जाएगा। तो हम यहाँ पर 56 में 1 ऐड करेंगे तो 57 हो जाएगा, और जो रिमाइंडर आ रहा है वो हमारा न्यूमरेटर बन जाएगा, यानी 1/7%। ये हो गया हमारा आंसर। यानी 4/7 जो फ्रैक्शन था उसको जब हमने परसेंटेज में कन्वर्ट किया तो हमारा आ गया 57 होल 1/7%। क्लियर है फ्रेंड्स? फ्रेंड्स, जितने भी क्वेश्चन है जिसको फ्रैक्शन को परसेंटेज में कन्वर्ट करना है, सारे क्वेश्चन इसी तरह से सॉल्व किए जाते हैं। फॉर एग्जांपल फ्रेंड्स, हम एक क्वेश्चन लेते हैं 2/3। 2/3 को हमें परसेंटेज में कन्वर्ट करना है, तो हम बेस को देखेंगे। बेस कितना है? 3। तो अगर बेस 3 है तो हम 1/3 को फॉलो करेंगे, तो 1/3 आता है 33 होल 1/3%। यहाँ पर 2 है न्यूमरेटर में, यानी 2 से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो 2/3 आ जाता है। तो यहाँ पर 2 से जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आ जाएगा 66 होल 2/3%। ये हमारा आंसर हो गया 66 होल 2/3%। क्लियर है फ्रेंड्स? अब हम दूसरे टॉपिक पर चलेंगे जिसमें है परसेंटेज को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है। पहले था फ्रैक्शन को परसेंटेज में कन्वर्ट करना है, लेकिन अब है परसेंटेज को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है। तो हम एक क्वेश्चन लेते हैं 366 होल 2/3%। 366 होल 2/3% को हमें फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो हम बेस को देखेंगे। यहाँ भी जब हम बेस को देखेंगे तो बेस क्या है? 3। तो लिस्ट में जब हम 3 वाले बेस को देखते हैं तो आता है 1/3। 1/3 जो होता है वो 33 होल 1/3% होता है। ओके फ्रेंड्स, अब हम यहाँ क्या करेंगे कि यहाँ पर 2/3 है, यहाँ पर 1/3 है। तो अगर हम 2/3 करते हैं तो हमारा आता है 66 होल 2/3%। क्लियर है फ्रेंड्स? तो हम क्या करेंगे कि यहाँ पर 3 को अलग लिख देंगे, प्लस 66 होल 2/3%। इस तरह से हम इस परसेंटेज को हम ब्रेक कर देंगे। अब 3 तो 3 रहेगा, 66 होल 2/3% का वैल्यू हमने अभी निकाला 2/3। तो हम क्या करेंगे, इसमें 2/3 यहाँ पर पुट कर देंगे वैल्यू। अब ऐड करेंगे फ्रेंड्स तो आ जाएगा हमारा 11/3। ये हो गया हमारा आंसर। तो फ्रेंड, परसेंटेज फ्रैक्शन की लिस्ट याद रहना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, ताकि आप बेस को देख करके इस क्वेश्चन को विद इन सेकेंड सॉल्व कर पाएँ। लेकिन फ्रैक्शन को परसेंटेज में करने का एक क्वेश्चन और मैं आपको एग्जांपल दे देता हूँ। फ्रैक्शन को परसेंटेज में करने का एक और एग्जांपल मैं दे देता हूँ 23/12। इस क्वेश्चन को परसेंटेज में करना है। फ्रेंड्स, सबसे पहले तो हम बेस देखेंगे। बेस क्या है? 12। तो 1/12, तो 1/12 कितना आता है? 8 होल 1/3%। क्लियर है फ्रेंड्स? अब हमें इस क्वेश्चन को ब्रेक करना होगा और इस फॉर्मेट में लाना होगा कि उसका एक पार्ट 1/12 के फॉर्मेट में हो, चाहे तो उसका मल्टीपल हो या फिर वो 1/12 खुद हो। तो फ्रेंड्स, हम 23/12 को 2 - 1/12 लिख सकते हैं। 12 × 24 - 1 23/12 एलसीएम ले लेंगे तो हम इस फॉर्मेट में लिख सकते हैं। अब फ्रेंड्स, 1 क्या होता है? परसेंटेज फ्रैक्शन के लिस्ट के अकॉर्डिंग 1 100% होता है। तो 2 कितना हो जाएगा? 200%। 2 कितना हो जाएगा फ्रेंड्स? 200%। तो हम 2 को 200% लिख देंगे। और 1/12 कितना है फ्रेंड्स? 8 होल 1/3%। 8 होल 1/3%। फ्रेंड्स, अब हम इसे सब्सट्रैक्ट कर देंगे। फ्रेंड्स, अब हम क्या करेंगे?
जब हम 200 में 8 सब्सट्रैक्ट करते हैं तो हमारा आता है 192। लेकिन फ्रेंड्स हमारा 1/3 बचा हुआ है, तो हम क्या करेंगे, इस 1/3 को सब्सट्रैक्ट करने के लिए क्या करेंगे, 192 से एक निकाल लेंगे। 192 से एक नंबर निकाल लेंगे तो 192 हो जाएगा 191, और जो 1 निकाले हैं 1 निकाला है हमने, उसे 1/3 से सब्सट्रैक्ट कर देंगे, तो 1 माइनस 1/3 यानी हमारा आ जाएगा 2/3। अब हम लिख देंगे 191 2/3%। क्लियर है फ्रेंड्स? क्योंकि फ्रेंड्स 8 होल 1/3% क्या है, 8 से ज़्यादा है, यानी जो हमारा आंसर आएगा 200 से सब्सट्रैक्ट करने के बाद वो 192 से तो कम होगा, क्योंकि यहाँ 8 नहीं है, 8 से ज़्यादा है। अगर 8 रहता तो 192 आता, लेकिन क्योंकि 8 से ज़्यादा है तो वो 192 से कम आएगा। 192 से कम आने का मतलब है कि होल नंबर तो 191 ही रहेगा। अब 1/3, तो फ्रेंड्स 1/3 का मतलब क्या होता है, 3 पार्ट में से एक पार्ट 1, हमें उसे सब्सट्रैक्ट करना है, यानी जो बाकी बचे लेफ्ट पार्ट हैं, जो 3 में से एक पार्ट को अगर हम 3 से सब्सट्रैक्ट करेंगे तो हमारा क्या आएगा, 2 पार्ट, यानी 2/3, यानी जो 3 में से जो दूसरा 2 पार्ट था वो हमारा बचा हुआ था लेफ्ट, वही लेफ्ट निकालना है, क्योंकि सब्सट्रैक्ट होता है तो लेफ्ट निकलता है, तो हमारा 2/3 आ गया। इसे आप इस तरह से भी समझ सकते हैं। अब परसेंटेज में एक क्वेश्चन का टाइप होता है जिसमें होता है कि सम परसेंट एडेड टू इट्स ओन नंबर, सम परसेंट एडेड टू इट्स ओन नंबर, सम परसेंट एडेड टू इट्स ओन नंबर, यानी कुछ परसेंट को उसी नंबर से ऐड किया गया, उसी नंबर के कुछ परसेंट को उसी नंबर से ऐड किया गया। तो इसे सॉल्व कैसे किया जाता है फ्रेंड्स? लेट एक क्वेश्चन है, लेट सपोज 16 होल 2/3% को अगर हम उसी के नंबर से ऐड करें, उसी के 16 होल 2/3% जो है उसी नंबर का परसेंट है, उसी को अगर इसी वैल्यू को अगर हम इसी नंबर से ऐड करें तो हमारा आ रहा है 4959। क्लियर है फ्रेंड्स? ये जो नंबर है, इसी नंबर के कुछ परसेंट को, यानी 16 होल 2/3% को हमने उसी नंबर से ऐड किया तो हमारा आ गया 4959। फ्रेंड्स इसे सबसे पहले तो जितना परसेंट ऐड किया जा रहा है उसे हम यूनिट में कन्वर्ट करेंगे, यानी फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे। फ्रेंड्स यहाँ बेस कितना है, 3, यानी हम फ्रेंड्स यहाँ बेस है 3, और हमने परसेंटेज में देखा है कि अगर आप परसेंटेज फ्रैक्शन की लिस्ट आपको याद होगी तो आप देखेंगे कि 1/6 जो है वो 16 होल 2/3% के इक्वल आता है। 1/6 जो है वो 16 होल 2/3% के इक्वल आता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर 1/6 का मतलब क्या हुआ, इसे समझना है फ्रेंड्स। ये नहीं कि सिर्फ ट्रिक है उसे हमने कॉपी कर लिया, ऐसा नहीं है। 1/6 यहाँ पर 1/6 क्या हुआ, 1/6 का मतलब होता है 6 पार्ट में से एक पार्ट, यानी 16 होल 2/3% जो है वो 6 पार्ट में से एक पार्ट है, यानी हमने 6 पार्ट में से एक पार्ट को उसी 6 में ऐड कर दिया। इसका मतलब यहाँ पर ये होता है। तो इसका मतलब ये हो गया कि अगर ये जो 6 है वो ओरिजिनल नंबर है, जो पहले था वो है आपका ओरिजिनल नंबर जो कि आपका पहले था, उसमें हमने एक पार्ट और ऐड कर दिया उसी का। 6 पार्ट था, उसमें से 6 पार्ट टोटल था, जो टोटल था वो ओरिजिनल नंबर है आपका, उसी टोटल में से एक पार्ट उसका और ऐड कर दिया। तो क्या हो जाएगा, 6 + 1 7। आप इसे 7 यूनिट भी बोल सकते हैं। अब जब हमने एक पार्ट और ऐड किया तो उसका वैल्यू ऑलरेडी क्वेश्चन में गिवन है, 4959, 4959 वैल्यू ऑलरेडी गिवन है, और हम यूनिट में क्या निकला 7, यानी 7 यूनिट जो होगा वो 4959 के इक्वल होगा। तो हम इक्वल कर देंगे फ्रेंड्स, तो हमारा आ जाएगा 708। तो अकॉर्डिंग टू यूनिटरी मेथड यहाँ पर 1 यूनिट का वैल्यू निकल गया 708। हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है ओरिजिनल नंबर क्या है।
तो ओरिजिनल नंबर निकल जाएगा। ओरिजिनल नंबर कितना है 6, यानी 6 यूनिट है। तो हम क्या करेंगे 6 से इंटू कर देंगे, 708 इंटू 6, तो हमारा आ जाएगा 4248। तो हमारा जो ओरिजिनल नंबर है वो आ गया हमारा 4248। क्लियर है फ्रेंड्स? फोर प्लस ऑन नंबर यानी वो उसी नंबर में ऐड हो रहा है 64। ओरिजिनल नंबर 1/157 होल 1/7% ऑफ ऑन नंबर, यानी जब हमने किसी नंबर में 64 ऐड किया, जब हमने किसी नंबर में लेट सपोज ये अगर x है उसमें हमने 64 ऐड किया, तो जो टोटल वैल्यू आया वो उसी नंबर का 157 होल 1/7% हो गया। फ्रेंड्स सबसे पहले तो हम यहाँ पर परसेंटेज को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे। तो 157 होल 1/7% को किस तरह से कन्वर्ट करना है ये मैंने आपको इसी वीडियो में शुरू में बताया। 157 होल 1/7%। फ्रेंड्स हम यहाँ बेस को देखेंगे तो 7 है। 1/7 कितना आता है 14 होल 2/7% आ रहा है। कितना आ रहा है फ्रेंड्स 14 होल 2/7%। तो बेस 7 है, यहाँ भी बेस 7 है। तो इस यहाँ पर इन दोनों को देखना है। परसेंटेज फ्रैक्शन की लिस्ट इसलिए आनी बहुत ज़रूरी है। 157 होल 1/7% में 1/7 जो आ रहा है वो आ रहा है 14 होल 2/7%। क्लियर है फ्रेंड्स? अब हम क्या करेंगे, अब हम इसे ब्रेक करेंगे। जब हम इसे ब्रेक करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा 1 प्लस 57 होल 1/7%। क्लियर है फ्रेंड्स? यहाँ प्लस आप डाल भी सकते हैं, नहीं भी डाल सकते हैं। 1 होल डाल दीजिए क्योंकि बाद में आगे जाके ऐड ही करना है। 1 प्लस 57 होल 1/7% आ रहा है। अब 57 होल 1/7% जो है वो 4/7 की इक्वल होता है। ये मैंने अभी जस्ट निकाल के बताया, लेकिन फिर भी मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। 1/7 इक्वल टू होता है 14 होल 2/7%। यानी 14 में हम कितने मल्टीपल से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये 57 होल 1/7% आ जाएगा। हमें ये देखना है। तो अगर हम 4 से मल्टीप्लाई कर दें 14 में तो हमारा आता है 56 होल 8/7%। और मैंने आपको बताया है कि अगर न्यूमरेटर ज़्यादा हो डिनोमिनेटर से तो हम इसे डिवाइड करते हैं। तो 7 को 8 से डिवाइड किया हमने तो कोसेंट आ गया 1, रिमाइंडर आ गया 1। तो कोसेंट को क्या करते हैं फ्रेंड्स होल नंबर में ऐड कर देते हैं और रिमाइंडर को क्या करते हैं न्यूमरेटर में लिख देते हैं। ठीक है फ्रेंड्स? तो जब हम इसे कोसेंट को इसमें ऐड करेंगे तो हमारा आ जाएगा 57 और रिमाइंडर को न्यूमरेटर में ऐड कर देंगे फ्रेंड्स तो हमारा आ जाएगा 57 होल 1/7%। यानी हमारा ये आ गया। इसका मतलब ये हुआ कि 4/7 ये किसके इक्वल हुआ 4/7 के, क्योंकि हमने 1/7 में 4 मल्टीप्लाई किया था तो ये आ गया। यानी 57 होल 1/7% जो है हमारा 4/7 के इक्वल हुआ। तो हम यहाँ पर लिख देंगे 1 प्लस 4/7। क्लियर है फ्रेंड्स? अब हम इसे ऐड करेंगे तो हमारा आ जाएगा 11/7। हमारा आ जाएगा 11/7। फ्रेंड्स ये 11/7 क्या है? जब हमने 64 ऐड किया, अब यहाँ पर 7 जो है वो ओरिजिनल नंबर है। ये बात ध्यान देने वाली है। मेरा पहला क्वेश्चन आपने देखा होगा तो आपको समझ में आया होगा कि ये 7 ओरिजिनल नंबर क्यों है। अब ये 7 क्या है ओरिजिनल नंबर है। न्यूमरेटर क्या आ रहा है 11। न्यूमरेटर जो है वो 7 से कितना ज़्यादा है 4। न्यूमरेटर जो है जो कि 11 है वो डिनोमिनेटर यानी 7 से कितना ज़्यादा है 4। यानी कि 7 में 4 ऐड हुआ तो 11 आ गया और 7 ओरिजिनल नंबर है। तो ओरिजिनल नंबर में अगर हम 4 यूनिट
ओरिजिनल नंबर जो कि 7 है उसमें अगर हम 4 यूनिट ऐड कर रहे हैं तो हमारा 11 यूनिट आ जा रहा है। और यहाँ पर दिया हुआ है कि हम 64 ऐड कर रहे हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो 4 यूनिट है वो 64 के इक्वल है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, 4 को 64 के इक्वल कर देंगे। जब हम 4 को 64 के इक्वल कर देंगे तो हमारा 1 निकल जाएगा, 1 यूनिट निकल जाएगा हमारा 16, हमारा 1 यूनिट निकल जाएगा हमारा 16। तो हम क्या करेंगे, हमारा ओरिजिनल हमें ओरिजिनल नंबर निकालना है। ओरिजिनल नंबर कितना है 7, यानी 7 निकल जाएगा हमारा, 7 यूनिट निकल जाएगा हमारा 16 इंटू 7 यानी 112। क्लियर है फ्रेंड्स? आप वीडियो रिमाइंड कर सकते हैं अगर आपको थोड़ा बहुत कन्फ्यूजन हो। अब हम परसेंटेज के दूसरे नेक्स्ट टाइप पर चलते हैं जिसमें होता है इंक्रीज और डिक्रीज। इंक्रीज और डिक्रीज टाइप के क्वेश्चंस एग्जाम्स में बहुत पूछे जाते हैं, जिसमें कि जो एक क्वेश्चन लेते हैं इसमें लेंथ जो है वो 37 होल 1/2%, 37 होल 1/2% से इंक्रीज कर रहा है। ये इंक्रीज का साइन है, 37 होल 1/2% से इंक्रीज कर रहा है। और जो ब्रेथ है वो 20% से डिक्रीज कर रहा है। ओके फ्रेंड्स, लेंथ जो है वो 37 होल 1/2% से इंक्रीज कर रहा है और ब्रेथ जो है वो 20% से डिक्रीज कर रहा है। सबसे पहले हम 37 होल 1/2% को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे। जब हम 37 होल 1/2% को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे तो हमारा आएगा 3/8। अब ये कैसे हुआ ये मैं पहले बता चुका हूँ। 37 होल 1/2% को जब हम फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे तो हमारा आएगा 3/8। क्लियर है फ्रेंड्स? और इंक्रीज कितने से हो रहा है, 37 होल 1/2% से। यानी कि यहाँ पर ओरिजिनल जो वैल्यू है वो 8 है और इंक्रीजमेंट कितना का हुआ, 8 का 3 पार्ट, यानी कि ये इंक्रीज यूनिट हो गया, इंक्रीज हुआ 3 यूनिट से। क्लियर है फ्रेंड्स? अब हम 20% को जो कि परसेंट है उसको फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना, हमारा आएगा 1/5। यानी पहले जो ओरिजिनल वैल्यू था ब्रेथ का यूनिट में वो 5 था, इंक्रीज किससे हुआ 1 यूनिट से, यानी पांच पार्ट में से 1 पार्ट से वो इंक्रीज कर गया। तो फ्रेंड ये नहीं, सॉरी, डिक्रीज कर गया, डिक्रीज क्वेश्चन में जाता है, यानी 5 पार्ट में से 1 पार्ट से वो डिक्रीज कर गया। क्लियर है फ्रेंड्स? तो यहाँ पर ये ब्रेथ का ओरिजिनल वैल्यू है और ये डिक्रीज कर रहा है 1 पार्ट से। अब फ्रेंड्स क्या करेंगे, फ्रैक्शन में तो कन्वर्ट हो गया। फ्रेंड्स अब लेंथ और ब्रेथ, लेंथ का जो ओरिजिनल वैल्यू था वो 8 था, ब्रेथ का जो ओरिजिनल वैल्यू था वो 5 था। वो इंक्रीज कितने से किया, लेंथ इंक्रीज कितने से किया, 3 यूनिट से। तो 3 यूनिट से अगर इंक्रीज करेगा और पहले से 8 है तो टोटल वैल्यू कितना हो जाएगा 11। क्लियर है फ्रेंड्स? क्योंकि 37 होल 1/2% को जब आप फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे तो 3/8 आएगा, यानी 8 पार्ट में से 3 पार्ट से वो इंक्रीज कर रहा है, यानी 3 को ऐड कर देंगे 8 में तो टोटल रिजल्टेंट वैल्यू आ जाएगा कि टोटल इंक्रीज करने के बाद, सम करने के बाद कितना इंक्रीज हुआ। वो कितने से इंक्रीज हो रहा है, तो 3 से इंक्रीज हो रहा है और टोटल इंक्रीज करने पर कितना आया, तो हमारा 11 आया, 8 + 3। यहाँ पर ब्रेथ डिक्रीज हो रहा था कितने से, 20% से। 20% यानी पांचवा भाग में से एक भाग उसका रिमूव हो रहा था, यानी डिक्रीज हो रहा था। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, 1 माइनस कर देंगे तो 4, यानी हमारा जो डिक्रीज करने के बाद लेंथ आया, इंक्रीज करने के बाद जो लेंथ आया वो 11 है और डिक्रीज करने के बाद जो ब्रेथ आया वो 4 है। क्लियर है फ्रेंड्स? अब फ्रेंड्स हम इसको इनटू कर देंगे तो यहाँ पर हमारा आता है 40 और यहाँ पर हमारा आता है 44। अब क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, क्वेश्चन पूछ रहा है कि कितना परसेंट एरिया में चेंज हो रहा है, एरिया में कितना परसेंट चेंज हो रहा है। तो जाहिर सी बात है एरिया
निकलता है लेंथ इंटू ब्रेथ, इसलिए हमने यहाँ पर इंटू किया दोनों के एरिया को देखने के लिए। तो यहाँ पर जो एरिया आ रहा है वो 40 स्क्वायर यूनिट आ रहा है, और यहाँ पर जो एरिया आ रहा है वो 44 आ रहा है। तो चेंज कितना का हुआ? 4 का। और कितना परसेंट चेंज हुआ? तो हम क्या करेंगे, जितना चेंज हुआ उसको लिख करके, और पहले जो एरिया था यानी 40 उसको डिनोमिनेटर में लिखेंगे, और यहाँ पर यानी हमारा 10% से इंक्रीज हो गया। हमारा कितने परसेंट से इंक्रीज किया फ्रेंड्स? 10% से। 10% से हमारा एरिया इंक्रीज कर रहा है। इंक्रीज क्यों कर रहा है? क्योंकि पहले 40 था, 44 हो गया। क्लियर है फ्रेंड्स? तो यहाँ पर 10% से हमारा एरिया इंक्रीज कर रहा है। एक स्क्वायर है, हमारे पास एक स्क्वायर है, ठीक है, उसकी जो साइड है वो 40% से इंक्रीज हो रही है। ठीक है फ्रेंड्स, हमारे पास एक स्क्वायर है, उसका जो साइड है वो 40% से इंक्रीज हो रहा है। तो पहले 40% को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे, तो हमारा आएगा 2/5। क्लियर है फ्रेंड्स? तो हमारा जो स्क्वायर का जो साइड है वो कितना इंक्रीज हो रहा है यूनिट में? तो 2 इंक्रीज हो रहा है, और पहले से क्या था? 5 यूनिट था, यानी कि स्क्वायर का जो साइड था वो 5 यूनिट था, और इंक्रीज कितने से हो रहा है? 2 से। 2 यूनिट से इंक्रीज हो रहा है, यानी कि जो स्क्वायर का साइड था पहले वो 5 हो गया, और इंक्रीज होने के बाद जो टोटल साइड आया, जो टोटल वैल्यू आएगा वो आएगा 7, क्योंकि 5 + 2 7, क्योंकि इंक्रीज होने के बाद जो टोटल रिजल्टेंट साइड का मेजरमेंट आया। अब स्क्वायर, अब यहाँ पूछ रहा है कि स्क्वायर के एरिया में कितना परसेंट का इंक्रीज या डिक्रीज हो रहा है। तो स्क्वायर का एरिया कैसे निकलता है? साइड इंटू साइड, यानी 5 को इंटू 5 कर देंगे और 7 को इंटू 7 कर देंगे। तो क्या आ जाएगा फ्रेंड्स? हमारा 5 × 5 25 और 7 × 7 49। अब हम 49 को 25 से माइनस कर देंगे ताकि कितना परसेंट चेंज हुआ वो निकाल सकें। तो 49 को 25 से माइनस करेंगे तो 24 आएगा, और कितना परसेंट हुआ इसके लिए क्या करेंगे? 24/25, क्योंकि पहले जो था वो एरिया 25 था। इतना गया फ्रेंड्स। तो 25 4 जा 100, 24 × 4 यानी 96%। जो हमारा स्क्वायर का साइड में, स्क्वायर का जो साइड है वो 40% से इंक्रीज हुआ, लेकिन एरिया जो है हमारा वो 96% से इंक्रीज कर गया।